आज सुबह सुबह फिर उठ के हम लोग चले गए फिर काम पे। उधर में जाके थोड़ा न उतर के फिर देखा बहुत ठंडा हो गया हाथ पैर। फिर चेक किए फिर ट्रक वाला फुल स्पीड में जा रहा था। फिर हम लोग देखे गाय माता को। फिर हम लोग पहुँच गए आलू का गोडाउन में पहुँच के फिर हम लोग आलू टालू इकट्ठा किए। इकट्ठा करके फिर दुनिया का सबसे बड़ा ट्रैक्टर देखे। ट्रैक्टर में देखा फिर एक ट्रॉली देखा हमसे बड़ा, बहुत बड़ा था। फिर हम लोग का शाम हो गया फिर हम लोग चले आए घर पे।